दोस्तों मिलिए डीन्स राइडर नाम के इस बंदे से जो कि अपनी आलीशान और लग्जूरियस लाइफ छोड़कर जानवरों के साथ रहते हैं। दरअसल दोस्तों डीन्स राइडर को बचपन से ही एनिमल से बहुत ज्यादा लगाव था, इसीलिए डीन स्विट्जरलैंड में अपनी जॉब और अपने परिवार को छोड़कर अफ्रीका की जंगलों में आकर रहने लग गए। जिसके बाद डीन जंगल के सभी जंगली एनिमल से काफी अच्छी तरह घुल मिल गए और अब डीन और ये सभी जानवर एक फैमिली की तरह साथ रहते हैं, जहाँ पर शेर जैसे खतरनाक जानवर डीन के साथ खेलते हैं और जंगल के सभी जानवर डीन से काफी ज्यादा प्यार करते हैं और डीन भी इन सभी जानवरों से काफी ज्यादा प्यार करते हैं।